सुनो, मैं हूँ विंड गॉडेस निनरीर। विंड गॉडेस? मैं तुमसे मिलना चाहती हूँ। क्या सबके सामने? हाँ, ध्यान से सुनो। आ, अभी तुम प्रार्थना करो और मुझे चॉकलेट दो। हैं? और मुझे डोरायाकी देना मत भूलना। हाँ? आप सच में मुझसे मिलना चाहती थी ना? हाँ, तुम सही समझे। पर आप तो बस चॉकलेट मैं मिलना चाहती थी। लेकिन मैंने पिछली बार मीठा चढ़ाया था ना, तब से अब तक सिर्फ 2 ही दिन तो हुए हैं। आप ही ने तो कहा था कि हफ्ते में 1 ही बार करना होता है। चुप रहो, भगवानों की भी कुछ जरूरतें होती है। आपके असली इरादे सामने आ ही गए। पहले जो चढ़ाया था उसका क्या हुआ? वो सब मैं पहले ही खा गई। हाँ, मुझे लगा ही था। सही है। बहुत बढ़िया।